हाय हेलो। तो कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छे चल रही होगी। तो इसी क्रम में एक अधिसूचना आई है UKTSS के द्वारा और आप सभी को पता है ये रिलेटेड है टाइपिंग टेस्ट से। तो दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग एक विज्ञप्ति या अधिसूचना हम इसे कह सकते हैं, ये निकाली गई UKTSS के द्वारा। तो इसमें क्या लिखा गया है तो इसको सबसे पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद मैं बताता हूँ इन सब का मतलब क्या है। कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के विज्ञापन संख्या में विज्ञापित कनिष्ठ सहायक डाटा एंट्री ऑपरेटर, कनिष्ठ सहायक सह डाटा एंट्री ऑपरेटर, कर संग्रहकर्ता एमिन और तमाम ऐसी पोस्टें जिनका अभी रिजल्ट जारी हुआ है और उनकी जो लिखित परीक्षा है वो 31 अक्टूबर को हुई थी 2 पालियों में। तो दोस्तों, इनका अभी क्या होना है, टाइपिंग टेस्ट होना है और ये कहाँ पर होगा आप सभी लोगों को पता है कि ये होगा सिद्धार्थ ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन कंप्यूटर लैब नियर IT पार्क, यानी कि सैदारा रोड पे ये होगा। तो दोस्तों, जो टाइपिंग टेस्ट है वो 30 मई, 31 मई और 1 जून को होना है, यानी कि 3 दिनों में ये टाइपिंग टेस्ट होगा। ठीक है। तो टंकण परीक्षा के लिए चयनित अभ्यर्थियों से अपेक्षा है कि वे विज्ञापन में पदों के अनुसार टंकण की अर्हता इत्यादि का भली भांति पूर्वक अध्ययन कर टंकण परीक्षा के लिए आएँ। विज्ञापन में उल्लेखित है कि उत्तराखंड पेयजल विकास एवं निर्माण निगम के अंतर्गत कनिष्ठ सहायक पद हेतु अभ्यर्थी को हिंदी तथा अंग्रेजी में कंप्यूटर पर प्रति घंटा 4000 की डिप्रेशन की न्यूनतम गति आवश्यक है। अर्थात इस पद के लिए इच्छुक अभ्यर्थी को हिंदी टंकण के साथ अंग्रेजी टंकण परीक्षा में प्रतिभाग करना अनिवार्य है। जो अन्य अभ्यर्थी व अंग्रेजी टंकण परीक्षा में सम्मिलित नहीं होंगे उनका चयन उक्त पद के लिए नहीं किया जाएगा। जो अभ्यर्थी अंग्रेजी टंकण परीक्षा में सम्मिलित नहीं होना चाहते उन्हें आयोग द्वारा टंकण परीक्षा के समय एक घोषणा पत्र का प्रारूप दिया जाएगा, जिसे तत्समय अभ्यर्थी द्वारा भरकर वापस दिया जाना होगा। विज्ञापन में जहां अनेक टंकण परीक्षा का उल्लेख किया गया है, अर्थात हिंदी या अंग्रेजी टंकण के माध्यम का उल्लेख नहीं किया गया है, वहां केवल हिंदी टंकण परीक्षा ली जाएगी। ठीक है। तो इन्होंने कहा है कि यहाँ पर आपके पास 2 माध्यमों में टंकण होगा, यानी कि टाइपिंग होगी हिंदी और अंग्रेजी। और जो भी कैंडिडेट, कुछ पोस्टें ऐसी हैं जिनमें दोनों इंग्लिश और हिंदी दोनों में टाइपिंग मांगी गई है और कुछ पोस्टें ऐसी हैं जिनमें सिर्फ हिंदी में आप टाइपिंग कर सकते हैं। यानी कि जहाँ पर भी लिखा होगा कि आपको टंकण करना है यानी कि टाइपिंग करना है, यानी कि वहाँ पर किस मीडियम में है, हिंदी या इंग्लिश, ये उल्लेखित नहीं है, तो वहाँ पर आपको हिंदी में टाइपिंग करनी होगी। ठीक है। अभ्यर्थी को पहले हिंदी टंकण परीक्षा में प्रतिभाग करना होगा, यानी कि पहले जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो हिंदी में होगा और उसके बाद आपका इंग्लिश में टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। हिंदी टंकण परीक्षा में अर्ह पाए जाने पर ही अभ्यर्थी को अंग्रेजी टंकण परीक्षा में प्रतिभाग करने का अवसर दिया जाएगा, यानी कि जो लोग हिंदी टाइपिंग को क्वालिफाई करेंगे उसके बाद उनको इंग्लिश में टाइपिंग करने का अवसर दिया जाएगा। आयोग द्वारा उक्त विज्ञापन जारी करने के उपरांत में नियोक्ता विभाग द्वारा रिकॉर्ड कीपर व पेशकार के पदों के लिए भी हिंदी टंकण की 4000 की डिप्रेशन की अर्हता जोड़ी गई है। यानी कि जब विज्ञापन जारी हुआ था उसके बाद जो रिकॉर्ड कीपर और पेशकार की पोस्ट थी उनमें भी टाइपिंग टेस्ट को अनिवार्य कर दिया गया है। ठीक है। तो वहाँ पर भी 4000 की डिप्रेशन टाइपिंग जरूरी होगी। इसका संशोधन विज्ञप्ति शुद्धि पत्र संख्या 634 दिनांक 28 सितंबर 2020 को आयोग की वेबसाइट पर जारी किया गया है। इसलिए इन पदों के लिए भी टंकण परीक्षा में अर्ह होना आवश्यक है। तो टंकण परीक्षा पर बाईं ओर टंकण परीक्षा की लिखित विषय वस्तु को अभ्यर्थी द्वारा बिल्कुल जैसा है वैसा ही दाईं ओर टाइप करना होगा, यानी कि आपके पास 2 सेक्शन होंगे, एक लेफ़्ट साइड और एक राइट साइड। लेफ़्ट साइड को आपको आयोग के द्वारा जो भी पैरा दिया गया है, पैराग्राफ, वो आपको राइट साइड टाइप करना होगा। ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आयोग लिखता है कि शब्दों या अक्षरों में अभ्यर्थी द्वारा अपनी तरफ से कोई सुधार, लिंग, वचन, मात्रा इत्यादि नहीं करना होगा। तो ये सभी लोगों को पता है कि जैसा आयोग ने लिखा है वैसा ही आपको टाइप करना है। आयोग ने वहाँ पर जो लिंग है उसमें परिवर्तन कर दिया है, यानी कि मोहन, सपोज मोहन है, मोहन को आयोग ने फीमेल बता दिया है तो आपको फीमेल ही वहाँ पर लिखना पड़ेगा। ठीक है। टंकण परीक्षा के लिए अभ्यर्थी अपना कीबोर्ड ला सकते हैं। तो
कैंडिडेट अपना कीबोर्ड लेके जा सकते हैं, परंतु यह सुनिश्चित कर ले कि उनके कीबोर्ड की कीज में हिंदी अक्षर अंकित न हो। तो जो कीबोर्ड है उसमें हिंदी में अक्षर अंकित नहीं होने चाहिए, यानी कि लिखे हुए नहीं होने चाहिए। ठीक है, जो कीबोर्ड आप अपना ले जाओगे उसमें हिंदी में अक्षर नहीं लिखे हुए होने चाहिए। अभ्यर्थी ऐसा कीबोर्ड लेकर आएँ जिसे कंप्यूटर में यूएसबी द्वारा जोड़ा जाए, यानी कि जो आपका वायर्ड कीबोर्ड है आप उसे ही ले जा सकते हैं, और जो ब्लूटूथ और वायरलेस कीबोर्ड है उसकी अनुमति नहीं दी जाएगी, उसके प्रयोग की अनुमति नहीं दी जाएगी। टंकण परीक्षा हेतु अभ्यर्थी के प्रवेश पत्र दिनांक 23 मई 2022 को से प्रकाशित किए जा रहे हैं, यानी कि जो आपका एडमिट कार्ड है वो आ चुका है। अभी जब ये अधिसूचना हमें मिली थी उसी टाइम इसका एडमिट कार्ड भी अपलोड कर दिया गया है। तो अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट से अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर इसका प्रिंट आउट तथा अपना फोटो युक्त पहचान पत्र व 2 पासपोर्ट साइज फ़ोटो साथ लेकर आएँ। तो आपको प्रवेश पत्र ले जाना है, ठीक है, अपना आईडी कार्ड ले जाना है और 2 पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपको अपने साथ ले जानी है। टंकण परीक्षा से संबंधित अन्य प्रक्रिया व अनुदेश आयोग की वेबसाइट पर पूर्व से ही उल्लेखित हैं, यानी कि अपलोड हैं। इसके अध्ययन के साथ अभ्यर्थी अपने प्रवेश पत्र पर लिखे गए निर्देशों को भली भांति अध्ययन कर सकते हैं। तो आयोग की वेबसाइट पर एडमिट कार्ड आ चुके हैं। आप UKSSC की वेबसाइट पर जाएं sssc.uk.gov.in पर, और वहां से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लें। ठीक है, तो एडमिट कार्ड आ चुके हैं। 30 तारीख को, 31 तारीख को और 1 जून को ये टाइपिंग टेस्ट होगा, और 2-3 शिफ्टों में ये टाइपिंग टेस्ट है पर डे। तो आप देख लें आपका सुबह है या शाम को है, तो उस हिसाब से आप अपने टाइपिंग टेस्ट को देने जाएं। आप सभी लोग अच्छे से टाइपिंग की तैयारी कर रहे होंगे, और अच्छे से अपना टाइपिंग दीजिए, हिंदी में भी करिए, इंग्लिश में भी करिए, और अच्छे से कॉन्फिडेंट होकर के अपनी टाइपिंग दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी यू सून, गुड लक, बाय बाय, टेक केयर।